हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फैक्ट चेक जीके एंड फैक्ट पर। आज के करंट अफेयर क्विज स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम आज के थॉट के बारे में पढ़ लेते हैं। निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़ें, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। यानी कि कभी भी जब हम नया काम स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले क्या होता है कि हम लोगों की निंदा की जाती है कि हम इसमें जो है वो आगे नहीं बढ़ेंगे, मतलब ये काम जो है वो अच्छा नहीं है, मतलब ऐसे करके बोला जाता है। तो उस चीज़ की आलोचनाएं जब करने वाले लोग होते हैं, वो आलोचनाएं सुनकर हमें अपने कभी भी लक्ष्य को नहीं छोड़ना चाहिए, यानी कि उससे नहीं घबराना चाहिए। अपने सिर्फ लक्ष्य पर अग्रसर रहना चाहिए, अपने लक्ष्य की तरफ काम करना चाहिए और उसकी तरफ आगे बढ़ना चाहिए। क्योंकि जैसे ही हमें लक्ष्य की प्राप्ति होती है, वैसे ही जो निंदा कर रहे लोग होते हैं, जो आलोचना कर रहे होते हैं, उनकी राय बदल जाती है। ठीक है, तो चलते हैं आज के क्विज स्टार्ट करते हैं। किस राज्य ने मुख्यमंत्री सेहत योजना की शुरुआत की है? तो मुख्यमंत्री सेहत योजना की जो शुरुआत की है वो पंजाब सरकार ने की है। किसने? पंजाब सरकार ने। इसमें क्या है कि प्रत्येक परिवार को हर साल 10 लाख रुपए निःशुल्क बीमा दिया जाएगा। ठीक है, निःशुल्क बीमा की सुविधा दी जाएगी। तो मुख्यमंत्री सेहत योजना की जो शुरुआत की है वो पंजाब सरकार ने की है। 16वें एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो 16वें एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन कब से कब तक हो रहा है? ये 13 अगस्त से 16 अगस्त तक है। और इसको जो लीड करेंगी, इसको कौन लीड करने वाली हैं? इसको लीड करेंगी मनु भाकर। कौन करेंगी? मनु भाकर करने वाली हैं इसको लीड। और इसमें जो आयोजित ये किसके द्वारा किया जा रहा है? एशियन शूटिंग कन्फेडरेशन के द्वारा इसको आयोजित किया जा रहा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये कहाँ आयोजित किया जाएगा। तो ये कजाकिस्तान में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर? कजाकिस्तान में किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में यूरोजोन करेंसी को अपनाने वाला 21वां देश कौन बन गया है? तो हाल ही में यूरोजोन करेंसी को अपनाने वाला 21वां जो देश बना है वो बना है हमारा बुल्गारिया। क्या बना है? बुल्गारिया। तो इसके बारे में जानते हैं। यूरोपीय यूनियन ने 1 जनवरी 2026 से यूरो को अपने आधिकारिक जो है इसको बनाया है, यूरोजोन करेंसी को। तो इसमें पहले ये जो इसकी करेंसी थी, बुल्गारिया की करेंसी थी, वो क्या थी? हमारी लेव थी। क्या थी? लेव। इसकी जो एक 1 यूरो जो है, जो 1 यूरो की जो वैल्यू है वो क्या है? 1.95583 है। क्या है? 1 यूरो की जो वैल्यू है वो 1.95583, यानी कि 2 लेव इक्वल कितना है हमारा? 1 यूरो। 1 यूरो के हमारे बराबर होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दानिश तूफान ने किस देश को दानिश तूफान ने किस देश को प्रभावित किया है? तो दानिश जो तूफान है उसने ताइवान को प्रभावित किया है। किसको? ताइवान को प्रभावित किया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में पहले राष्ट्रीय सहकारी विश्वविद्यालय का उद्घाटन किसने किया है? राष्ट्रीय सहकारी विश्वविद्यालय का जो उद्घाटन किया है वो किस सरकार के द्वारा, किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? तो वो शुरू की गई है गुजरात के द्वारा। यहाँ जो है पहला त्रिभुवन राष्ट्रीय सहकारी विश्वविद्यालय खोला गया है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। तो ये जो है गुजरात के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो गुजरात के कहाँ पर ये जो पहला त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया आनंद में। इसकी जो गुजरात की जो राजधानी है वो है गांधीनगर, और इसके जो सीएम हैं वो हैं भूपेंद्र पटेल जी। कौन है? भूपेंद्र पटेल। ठीक है, सीएम इसके कौन है? भूपेंद्र पटेल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ब्राज़ील का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे मिला है? जो ब्राज़ील का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे मिला है? तो ब्राज़ील का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है नरेंद्र मोदी जी को। ये किस पर मतलब किसके उसमें मिला है? ये कॉलर ऑफ द नेशनल ऑर्डर ऑफ द सदर्न क्रॉस। कॉलर ऑफ द नेशनल ऑर्डर ऑफ द सदर्न क्रॉस के उसमें मिला है।
ये किसके द्वारा दिया गया है? ब्राज़ील के राष्ट्रपति के द्वारा, जो कि कौन है? लुइस लुआ दा सिल्वान करके। लुइस लुआ जो है वहाँ की कौन है? ब्राज़ील की राष्ट्रपति है। ठीक है। ये जो है नरेंद्र मोदी को 26वां इंटरनेशनल सम्मान मिला है। कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय सम्मान 26th इंटरनेशनल जो सम्मान है वो मिला है किसको? नरेंद्र मोदी जी को। किस राज्य ने मच्छरों से निपटने के लिए ए आधारित स्मॉस प्रणाली की शुरुआत की है? किस राज्य ने मच्छरों से निपटने के लिए स्मॉस प्रणाली की शुरुआत की है? तो स्मॉस के बारे में जान लेते हैं। स्मॉस क्या है सबसे पहले? स्मॉस की फुल फॉर्म है स्मार्ट मॉस्किटो सर्विलांस सिस्टम। ठीक। तो जो इसकी शुरुआत की है वो किसके द्वारा की गई है? गुजरात, यूपी, एमपी या केरल के द्वारा। तो जो स्मॉस की जो शुरुआत की है इसमें गुजरात, यूपी, एमपी और केरल, इसमें ऑप्शन में टाइप नहीं है। तो ये जो की है वो की गई है आंध्र प्रदेश। किसके द्वारा? आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। 2014 में आंध्र प्रदेश को तेलंगाना से क्या किया गया था? अलग किया गया था। इसके जो सीएम है, आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वो कौन है? चंद्रबाबू नायडू। चंद्रबाबू नायडू। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व जैव उत्पाद, जीव नहीं है, विश्व जैव है, यानी कि वर्ल्ड बायो प्रोडक्ट डे। वर्ल्ड बायो प्रोडक्ट डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 7 जुलाई को। कब मनाया जाता है? 7 जुलाई को। इसकी जो थीम है वो बायो E3 मेथड, यानी कि बायो E3 तकनीकी बोल दो या फिर मेथड। ठीक है, इसकी थीम है, इम्पोर्टेंट है ये। इसकी थीम पूछी जा सकती है कि जो वर्ल्ड बायो प्रोडक्ट डे की जो 2025 की जो थीम थी वो क्या थी? तो इसकी जो थीम थी बायो E3 तकनीकी, यानी कि बायो E3 मेथड है। ठीक है, ये कब मनाया जाता है? 7 जुलाई को मनाया जाता है। हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग 18वें संस्करण का खिताब किसने जीता है? तो वो किसने जीता है? आरसीबी ने। किसने? आरसीबी ने। हाल ही में नवजात शिशुओं के लिए दुनिया की पहली दवा का नाम क्या है? वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में नवजात शिशुओं के लिए दुनिया की पहली दवा का नाम जो बनाया गया है उसका नाम है कार्टेम। क्या है? कार्टेम है। ये जो दवा है वो जो मच्छरों के काटने से नवजात शिशुओं को जो मच्छरों के काटने से जो मलेरिया नामक जो बीमारी होती है उससे बचने के लिए कार्टेम नामक दवा जो है वो बनाई गई है। तो ये किसने बनाई है? इस कंपनी का क्या नाम है? नोवार्टिस कंपनी है, नोवार्टिस कंपनी। और बात करें जो मलेरिया है, मच्छरों के काटने से हमें क्या होता है? मलेरिया होता है। तो मलेरिया जो डिसीज़ है, मलेरिया जो रोग है उससे हमें हमारी क्या इफ़ेक्ट होता है? तो आरबीसी इफ़ेक्ट होता है। ये जो है वो प्लाज्मोडियम जो परजीवी है उससे क्या होता है? हमारा आरबीसी इफ़ेक्ट होती हैं। इसमें बुखार आता है और बुखार में सबसे ज़्यादा क्या लगती है? ठंड लगती है।
तो और मलेरिया की जो दवा है वो किससे बनाई जाती है? मलेरिया की जो दवा है वो एक सिनकोना के जो वृक्ष है कोनेन से, किससे बनाई जाती है? सिनकोना की जो वृक्ष है कोनेन से बनाई जाती है। जो सिनकोना है वो काफ़ी कड़वी दवा है, तो नवजात शिशुओं को तो हम कड़वी दवा नहीं दे सकते, तो उनके लिए क्या किया गया है, ये दवा मीठी बनाई गई है जो कि हम दूध के साथ भी इसको दे सकते हैं। तो आज की ये वीडियो समाप्त होती है, मिलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और इस वीडियो को प्लीज़ अगर पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब हमारे चैनल को प्लीज़ ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।